بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع ألا تطغوا في الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم الحمد لله ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله
إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وولاءنا وأشرفنا ونور عيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بارگاہ رسالت میں درود پاک کا ہدیہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله. نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ اور بابا سے بلند صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا ہے، نمازوں میں اتنی بار آپ پڑھ چکے ہوں گے اور اپنی دعاؤں میں اسے اتنی بار لائے ہوں گے کہ خود آپ کو یاد نہیں ہوگا کتنی بار بولے ہیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اس میں دنیا ہی اچھی ہو اور آخرت ہی اچھی ہو اور جہنم سے بچ جائیں، یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ جہنم سے بچ جائیں. لیکن اچھی رہنے میں ہم نے یہ دعا نہیں کیا کہ ماں کے پیٹ میں اچھے رہیں، یہ ہم دعا نہیں کرتے کہ عالم ارواح میں خیریت سے رہیں. یہ دنیا میں کیوں؟ ربنا آتنا فی الدنیا، فی عالم الارواح کیوں نہیں، فی الارحام کیوں نہیں، فی الدنیا کیوں؟ اس لیے کہ عالم ارواح میں آپ سے کوئی بری بات ہونے والی نہیں ہے، تو دعا کرنے کیا ضرورت؟ عالم ارواح میں کوئی خراب کہاں ہوتا ہے؟ عالم ارواح میں تو آپ روح ہیں. کیا خطا ہوئی آپ سے اس وقت جب آپ عالم ارواح میں ہیں؟ کیا رسک ہے آپ کا؟ کیا پرابلم ہے؟ نو پرابلم، نو دعا. ماں کے پیٹ میں آئے، کون سی خطائیں ہو رہی ہیں آپ سے؟ پہلے مہینے میں کیا غلطی کی تھی آپ نے؟ ماں کے پیٹ میں دوسرے مہینے میں کون سا پاپ کیا تھا؟ تیسرے مہینے میں کون سی خطا کی ہے؟ چوتھے مہینے میں کیا گڑبڑ کیا ہے؟ اور پانچ مہینے کے بعد آپ نے کون سا پاپ کیا ہے؟ اور چھٹے مہینے میں کون سی خطا ہوئی آپ سے؟ ساتویں آٹھویں مہینے میں کیا گناہ کیا؟ نو پرابلم، نو دعا. اور دنیا میں آتے ہی بچپن گیا، لڑکپن گیا، طفولیت گئی، خرافات شروع، تو خطرہ دنیا میں برباد لوگ دنیا میں ہوں گے اور ایسا برباد ہوں گے کہ تخت پر بیٹھا ہوا آدمی برباد، خزانے قانونی رکھے ہوئے آدمی برباد، اپنے آگے دنیا کو جھکانے والا برباد، اور تلوار کے نیچے گردن دینے والا آباد، پیٹ پر پتھر باندھنے والا آباد، گالیاں سننے والا آباد. یہ دنیا عجیب خطرے کی چیز ہے، اس میں کب کون کس کا وکٹ گر جائے نہیں معلوم.
इबादत कहा गया, खूब किया, खूब किया, ऐसी इबादत किया, इबादत का रिकॉर्ड तोड़ दिया। अब पीरियड पर उतर आया तो इतना लंबा पीरियड है इबादत का, इतना लंबा पीरियड है कि मैं बोलूं तो आप समझ नहीं पाएंगे। 6 करोड़ बरस क्या पीरियड है इबादत का, कोई 40 साल का रिकॉर्ड नहीं रखता, किसी के पास इबादत का 50 साल का रिकॉर्ड नहीं है, 50 ईयर्स का रिकॉर्ड है उसके पास, 6 करोड़ बरस का। 6 करोड़ का मतलब समझते, 60 मिलियन ईयर्स, 60 मिलियन ईयर्स ही डिवोटेड हिज लाइफ इन द वर्शिप ऑफ अल्लाह अलमाइटी। इबादत भी खूब किया। इल्म मेरा क्या इल्म है, मैं तो आपको पढ़ाने बैठा हूं, लिटिल बिट आप है, लिटिल बिट मैं हुआ, हम आपको सेटिस्फाई कर देते, कभी आप हमको कर देते। अगर मैं बड़े बड़े उलमा को पढ़ाने लगूं तब मेरे इल्म का स्टैंडर्ड ऊंचा होगा। बच्चों को तो प्राइमरी में भी पढ़ा देते, बच्चों को तो कुछ छोटे छोटे लोग नर्सरी में भी पढ़ा देते हैं, जरा PhD को पढ़ाओ तो बच्चों के पढ़ाने वाले तो अच्छे अच्छे निकल आते हैं, फरिश्तों को पढ़ाओ। इल्म का ये आलम की फरिश्तों को पढ़ाता था, अब कितना एजुकेटेड रहा होगा, अवाम मलाइका का दर्श देने वाला। मगर जब मामला आया कि तू है कौन, तो विकट गिर गया। आबिदे आजम काफिरे आजम हो गया, अल्लामतुद्दार मर्दूदे बारगाह हो गया, जबरदस्त सजदा करने वाला रांधे दरगाह हो गया। 6 करोड़ बरस के सुजूद का रिकॉर्ड मर्दूद हो जाए, 60 मिलियन ईयर्स खुदा की इबादत करने वाला बर्बाद हो जाए, है ना प्रॉब्लम? तो भाई ना जरूरत इस बात की कि हम अपने मालिक ही से कहें कि रब्बना आतिना फी दुनिया हसनतन वा फिल आखिरति हसनतन वकिना अज़ाबन्नार। दिलचस्पी की बात यह होगी कि मैंने जरा इशारे इशारे में काम लिया, मैं उसे डरता नहीं कि मैं उसका नाम नहीं ले सकता। जब मैं उसके चेलों से नहीं डरता, चाहे वो उसका चेला कलमे के साथ आए या बेकलमा आए, उसके शागिर्द दोनों डिपार्टमेंट में है, जैसे बेकलमा है तो हुलूद है, उसी के चेले हैं, इंडिया में अक्सरियत में है, बेकलमा है तो यहूद है, बाकलमा है तो सऊद है, हमारे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, हम पहचान लेंगे। तुम जिसकी नकल करोगे उसकी छाप पड़ेगी कि नहीं? अब आदम की नकल करोगे तो आदमियत चमकेगी कि नहीं? उसने रुका, उसका तो विकट गिर गया, और वो ऐसा नहीं कि मैं उसका नाम नहीं ले सकता, उसका नाम तो सभी लेते हैं कि उसका नाम शैतान है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम हम पहले कहते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बाद में कहते हैं। ये बताओ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में किसका जिक्र है, उसको बाद में क्यों किया आपने, अल्लाह का जिक्र और बाद में? अल्लाह हर काम तो आप बिस्मिल्लाह से करते हैं, लेकिन जब कुरान पढ़ते हैं तो औज़ुबिल्लाह क्यों, शैतानिर्रजीम क्यों, शैतान का जिक्र पहले? अब बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मेरा अल्लाह को रहमान रहीम बाद में कहोगे और पहले शैतान को रजीम कहोगे? कहां, यही इस्लाम की स्टाइल है। शैतान है खुदा का गद्दार। शैतान से किसी के ताल्लुक तो नहीं ना, मैं अगर उसके बारे में कुछ बोलूंगा तो किसी को हार्ट अटैक तो नहीं होगा, अगर हुआ तो इसका मतलब अंडरग्राउंड ताल्लुक है। आई एम टॉकिंग अबाउट दैट डेविल हु इज रिजेक्टेड बाय अल्लाह अलमाइटी एंड गेट आउट फ्रॉम पैराडाइज गो इन हेल डिक्लेयर्ड काफिर।
अबा वस्तक भरा है वह काना मिनल काफिरीन, काना मिनल काफिरीन, खुद अल्लाह ने काफिर कहा है। काफिर को काफिर तो अल्लाह भी कहता है। अरे तवज्जो नहीं कर रहे हैं, जुमले पर तवज्जो कहिए। काफिर को काफिर अल्लाह भी कहता है, तुम हमें क्यों रोक रहे हो, हम क्यों ना कहें। अच्छा अल्लाह ताला कहता भी है कहलवाता भी है। अल्लाह ताला काफिर को काफिर कहता भी है और कहलवाता भी है, और दोनों कुरान में है। कहा भी है कुरान में, कहलवाया भी है कुरान में। कहा है काना मिनल काफिरीन, कहा काना मिनल काफिरीन, और कहलवाया कुल या अय्युहल काफिरून, ए महबूब तुम भी कहो। तो अल्लाह कहे, रसूलुल्लाह कहे, और मुल्ला रोके तो हम अल्लाह की माने कि मुल्ला की। अब तो फैसला बहुत साफ है कि जो लोग कहते काफिर को काफिर ना को, आगे चल के मुसलमान हो गया तब। काफिर को काफिर ना कहो, आगे चल के मुसलमान हो गया तब। तो कहते मुल साहब फिर तो गड़बड़ है, फिर मुसलमान को मुसलमान ना कहो, आगे चल के काफिर हो गया तब। आगे तो कोई कुछ भी हो सकता। एक बच्चा 10 साल का, 5 साल की लड़की के बारे में मैंने पूछा तेरी कौन है, चुप। तेरा रिश्ता? हां साहब रिश्ता है। क्या रिश्ता? चुप। रिलेशन? चुप। कोई सगा संबंध? चुप। मैंने घुमा के पूछा, अच्छा ये लड़की का बाप तेरा कौन है? बोलो तो मामू है। तो कहता क्यों नहीं कि मेरी मामू साहब बहन है? हुई ना बहन? बहन कैसे बोलू, आगे चल के बीवी हो गई तब। आगे चल के हो तो सकती है, तो क्या अभी से एडवांस बुकिंग? इस्लाम तो कहता है जो जिस वक्त जैसा हो उसको वैसा बोलो, जब बदल जाएगा तो हमारी बोली भी बदल जाएगी। मिसाल दे दूं, हमें जब तक कुफ्र में थे, कुफ्र में हमने चंके की चोट पर उनको काफिरे आजम कहा, काफिरे आजम कहा, और मुस्तफा की पनाह में आ गए तो हमने उन्हें फारूके आजम कहा, फारूके आजम कहा। जो जिस बात जैसा होगा, बोल साहब तुम भी तौबा कर लो, हम तुम्हें अपना भाई कहेंगे। तौबा भी ना करो और कहने भी ना दो। इंटेलेक्चुअल की तवज्जो चाहूंगा फॉर ए मूवमेंट, उलमा की तवज्जो। काफिर को काफिर ना कहो, यही तो फतवा है ना उनका। मैं कहता हूं कि उन्होंने खुद काफिर कहा है। एनालिसिस करो, सेंटेंस तो वही है ना, एनालिसिस। काफिर को काफिर ना कहो, यही तो कहते हैं ना। काफिर को डिक्लेयर कर दिया उसे काफिर, कह दिया उसे काफिर। कह रहे हैं कि काफिर को जब तुमने काफिर एडमिट कर लिया तो आगे क्यों कहते हो काफिर ना कहो और नहीं कहना। काफिर को ही एडमिटेड काफिर, ही डिक्लेयर्ड काफिर। काफिर को यू हैव डिक्लेयर्ड दैट ही इज ए काफिर, फिर किस मुंह से मना करते हो ना कहो। फैक्ट क्या है? इस्लामी फतवा ये है, मुसलमान को काफिर ना कहो। इस्लामी फतवा ये था, इस्लामिक रूलिंग ये है कि मुसलमान को काफिर ना कहो। ये फैक्ट है, ये राइट है। इन लोगों ने क्या किया, काफिरों को बड़ी तकलीफ हुई, तो मुसलमान को नहीं कहेंगे, हम लोग तो मुसलमान है नहीं, तो हमें तो कह डालेंगे। तो काफिरों ने मीटिंग किया, बहुत बड़ा इज्तिमा किया, उनका लाइन मार दो, मुसलमान को काफिर ना कहो, कट करो मुसलमान, लगा दो काफिर को काफिर ना कहो। मुसलमान काट कर काफिर लगा दिया, यह है जमात का प्रोग्राम, मुसलमान काट के काफिर लगा दिया। काफिर को काफिर ना कहो। आप साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आके देख लीजिए,
एक चोर की यही तमन्ना होती है कि दुनिया चोर को चोर न कहे, तवज्जो चाहूंगा। एक डाकू की यही डिजायर है कि दुनिया डाकू को डाकू न कहे। एक ब्लैक मार्केटर यही चाहेगा कि लोग ब्लैक मार्केटर को ब्लैक मार्केटर न कहे। एक रैप करने वाले की यही ख्वाहिश होगी कि लोग रैप करने वाले को रैप करने वाला न कहे। और एक अंधे की भी यही इच्छा होती है कि अंधा को अंधा न कहो, लंगड़े को लंगड़ा न कहो, लूले को लूला न कहो। तो काफिर की भी तो यही ख्वाहिश होगी, लोग काफिर को काफिर न कहे। तो अल्लाह ने उससे कहा, यू काना मिनल काफिरी, काफिरों में हो गया, निकाल दिया गया, विकेट गिर गए, उसकी दुनिया गई, उसकी आखिरत भी गई, आखिरत भी गई। जब मुसलमानों ने देखा, अरे बाप रे बाप, फरिश्तों का पढ़ाने वाला काफिर, तब पढ़ाने वालों को ये हम चेक करने लगे। अब हर पढ़ाने वाले को नहीं मानेंगे, तवज्जो चाहूंगा, कहां हैं आप लोग। जब एक पढ़ाने वाला हमने देखा, यार ये तो फरिश्तों को पढ़ाता था और काफिर हो गया, ये बच्चों के पढ़ाने वाले, पता नहीं कब काफिर हो जाए। खुले में पढ़ाने वाला, खुले में, तवज्जो चाहूंगा, खुले में फरिश्तों को खुले में पढ़ाता था, ओपन एयर पढ़ाने वाला, तो ये बंद दारुल उलूम वाले, जिसका दारुल उलूम ही बंद हो, खुदा जाने उसमें क्या बंद हो, कुछ अच्छा भी ना बंद हो, उनका क्या हाल होगा। अब जब हमने ये समझा कि एक इबादत करने वाला भी काफिर हो सकता है, तो हर इबादत करने वाले को हम चेक करने लगे। जब एक कलमा पढ़ने वाला भी काफिर हो सकता है, तो हम हर कलमा पढ़ने वाले को चेक करने लगे। जब हर टीचर, जब एक टीचर फरिश्तों का टीचर, टीचर ऑफ एंजल्स भी काफिर हो सकता है, तो टीचर ऑफ चिल्ड्रेन को भी हम चेक करने लगे। इसीलिए हम अरबी पढ़ने के लिए कभी अबू जहल से नहीं पढ़ेंगे, अबू लहब से नहीं पढ़ेंगे, अबू बकर से पढ़ेंगे, सिद्दीक अकबर से पढ़ेंगे, फारूक आजम से पढ़ेंगे, उस्मान गनी से पढ़ेंगे, अली मुर्तजा से पूछेंगे। हमें जब खुद रसूल के घर जाना होगा, तो हम यजीद का दामन नहीं पकड़ेंगे, हम हुसैन का दामन पकड़ेंगे, हम मामून का हाथ नहीं पकड़ेंगे, इमाम अहमद बिन हंबल का हाथ पकड़ेंगे, हम अकबर का हाथ नहीं पकड़ेंगे, मुजद्दिद अल-फैसाली का हाथ पकड़ेंगे। जो अंधेरे को अंधेरा नहीं कहते, काश ये जुमला समझ में आ जाए, जो लोग अंधेरे को अंधेरा नहीं कहते, उनको ये राइट नहीं कि उजाले को उजाला कहें। जो लोग काफिर को काफिर कहने की हिम्मत नहीं रखते, उन्हें ये भी हक नहीं कि मोमिन को मोमिन कहें। तुम्हें क्या हक पहुंचता है मदहे सहाबा का, तुम्हें क्या हक पहुंचता है मदहे अहले बैत का, जब तुम उनके सामने हक बोली नहीं बोल सकते। सहाबा जमात है, हक गो जमात, अहले बैत वजूद है, हक गो वजूद। न वो जमात बातिल से समझौता कर सकती थी, न रसूल का घर बातिल से समझौता करने को तैयार है। अरे सहाबी का लड़का बिगड़ जाए तो हुसैन को परवाह नहीं, मौलवी का लड़का बिगड़ गया तुम्हें क्यों परवाह है, एक सहाबी का बेटा बिगड़ गया तो हुसैन को परवाह नहीं, तो अगर मौलवी का बेटा बिगड़ गया तो तुम्हें परवाह क्यों। तुम बिगड़े को बिगड़ा कहो, संवरे को संवरा कहो, नूर को नूर कहो, अंधेरे को अंधेरा कहो। ये सच्चाई, ये जुरात, ये बेबाकी, ये हकगोई, ये बहादुरी, ये मुजाहिदा, ये हिम्मत बंदे से नहीं पैदा होगी जब तक मौला ना दे। इसीलिए तो कह रहा हूं, रब्बना हतना फिद दुनिया हसनत व फिल आखिरति हसनत। दुनिया अच्छी है या दुनिया खराब है, दोनों होती है, इसीलिए रब की मदद चाहिए। आखिरत अच्छी है और आखिरत खराब है, लेकिन हमारा तरकील है उसको ध्यान में रखना। हम अल्लाह के हुक्म से आलम अरवाह में, उसने हुक्म दिया दुनिया बदलो, हम मां के पेट में आ गए, 8 महीना, 7 महीना, 9 महीना, 10 महीना, 11 महीना जब तक खुदा ने चाहा मां के पेट में हम थे। हमको उसने हुक्म दिया दुनिया बदलो, हम बाहर आ गए, एक दिन, एक हफ्ता, एक महीना, एक बरस, 10 बरस, 20 बरस, 70 बरस, 80 बरस, जब तक खुदा चाहेगा हम इस दुनिया में रहेंगे, हुक्म वो देगा दुनिया बदलो।
हम कब्र में चले जाएंगे, हम कब्र में चले जाएंगे, एक दिन, एक हफ्ता, 1,000 बरस, 10,000 बरस, 50,000 बरस, 1,00,000 बरस, जब तक अल्लाह चाहेगा हम कब्र में रहेंगे। हुक्म होगा दुनिया बदलो, हम महशर में चले जाएंगे। महशर में 1 सेकंड 1 मिनट 1 घंटा 1 दिन 1 हफ्ता जितना भी खुदा चाहेगा हमें रखेगा। हुक्म होगा दुनिया बदलो, हम जन्नत में चले जाएंगे। हम कहीं मिटेंगे नहीं, हम कहीं खत्म नहीं होंगे। तो जब उम्मती का ये हाल है कि वो सिर्फ दुनिया बदलता रहा मिटा नहीं, तो नबी का आलम क्या होगा, वली का आलम क्या होगा। ये बहुत लंबी बहस हो जाएगी, इसके लिए खानकाह में कभी मुलाकात करो तो मैं तफसील से बताऊं अच्छी दुनिया किसे कहते हैं, खराब दुनिया किसे कहते हैं। और इतने शॉर्ट टाइम में ये तो बात की भी नहीं जा सकती। घड़ी खुदा करे मेरी नजर के सामने रहे ताकि वो घड़ी रहे, मैं घवा हो जाऊं। 9:45 हुआ है, 15-20 मिनट और हाथ में है। अब 20 मिनट में समेटने के लिए मेरे पास एक ही रह जाता है कि अच्छी आखिरत किसकी होगी। अच्छी आखिरत वही है जो आखिरत में पूछा जाए। अच्छी आखिरत तो उसी की होगी जो आखिरत में पूछा जाए। भाई नौकरी तो उसी को मिलेगी जो इंटरव्यू में बुलाया जाए। जब इंटरव्यू में आप बुलाए नहीं जाएंगे तो सर्विस मिलेगी कैसे? जब आखिरत में अल्लाह आपको पूछेगा ही नहीं तो आप बख्शे जाएंगे कैसे? पहले तो पूछा जाए। मैंने पूछा है अल्लाह, कौन आखिरत में पूछा जाएगा? आखिरत में क्या पूछा जाएगा ये और है, आखिरत में क्या पूछा जाएगा ये और है, और किससे पूछा जाएगा वो और है। तुमने मस्जिदों में अपने मरकज में ये तो लिखकर हमें सुना दिया, अव्वली पुरशिशे नमाज बुअ, अव्वली पुरशिशे नमाज बुअ, रोजे महशर की जान गुदाज बुअ, अव्वली पुरशिशे नमाज बुअ। महशर में जब हालत बहुत पतली होगी तो सबसे पहले नमाज पूछी जाएगी, तमाम आमाल में सबसे पहले नमाज पूछी जाएगी। 100% राइट। ये तो तुमने मुझे बता दिया कि क्या पूछा जाएगा, क्या और सबसे पहले क्या पूछा जाएगा वो भी बता दिया। ये क्यों नहीं बताते किससे पूछा जाएगा, ये नमाज किससे पूछी जाएगी? अल्लाह रोजा पूछेगा किससे, हज पूछेगा किससे, जकात पूछेगा किससे, अमल पूछेगा किससे, तकवा पूछेगा किससे, फजीर पूछेगा किससे, जोहर पूछेगा किससे, असर पूछेगा किससे, क्या पूछा जाएगा? आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन दिस मैटर, आई नो, बट टेल मी किससे पूछा जाएगा। शॉर्ट में जवाब दे दूं, जो कब्र का इम्तिहान पास कर लेंगे उनसे पूछा जाएगा। जो कब्र का इसीलिए खुदा ने कब्र का इम्तिहान पहले किया, पहले कि जो इसे पास करे उसी से नमाज पूछी जाएगी, उसी से रोजा, उसी से हज, उसी से ज़कात। और कब्र का इम्तिहान 3 सवाल, ओनली 3 क्वेश्चन। कब्र में नमाज नहीं पूछी जाएगी, कब्र में रोजा नहीं पूछा जाएगा, कब्र में हज नहीं पूछा जाएगा, कब्र में डीड्स नहीं पूछे जाएंगे, अमल नहीं पूछा जाएगा। कब्र में ईमान, अकीदा, मंडपों का रब के बारे में अकीदा बता, मादीनों का दीन के बारे में अकीदा बता, मैं कुंता तखुलो फी हाजर रजुल, नबी के बारे में अकीदा बता। यानी ये पूछा गया, ईमान है तब नमाज पूछी जाएगी, ईमान है तब रोजा पूछा जाएगा, ईमान है तब ज़कात। मालूम हुआ नमाज रोजा ईमान वालों के लिए है, बेईमानों के लिए नहीं। अब 3 सवाल ही पर ध्यान करो, 3 सवाल है। आजम चिश्ती साहब आपको नजर करता हूं और तमाम उलमा की खिदमत में मुअद्दबाना उनकी अजमतों के कदम को चूमते हुए और अपने उलमा, उलमा तो हमारी जान है, उलमाए अहले सुन्नत जो सही मालूम है, उलमाए हक है, वही तो हमारी पहचान है। देख सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह, वाह वाह, ईद मिलादुन नबी जिंदाबाद। उलमाए हक ये तो हमारी ताकत है, इनके वजूद मसूद से जमात की नूरानियत है,
इसलिए मैं उनकी अजमतों को सलाम करते हुए नजर करना चाहता हूं। पहला सवाल है मंडपों का, दूसरा मादीनों का, तीसरा मा सुनता था कूलो की हजर रजुल। तरतीब ऐसी क्यों है? पहले रब के बारे में, फिर दीन के बारे में, फिर नबी के बारे में। ऐसा क्यों नहीं है कि पहले अल्लाह के बारे में पूछा जाता, फिर रसूलुल्लाह के बारे में पूछा जाता, फिर दीन इस्लाम के बारे में पूछा जाता? ऐसा क्यों कि पहले खुदा, फिर दीन, फिर मुस्तफा? कब्र के सवाल की ये तरतीब क्यों है? मन रबों का, माँ दीनों का, माँ कुंता तकूलों की हाजर रजुल। पहले खुदा के बारे में। अब इसको ऐसे समझो, फॉर एग्जाम्पल मैंने हजरत पीर फैयाजुल हसन साहब कादरी से ये गुजारिश की कि हजरत तखलिया करा दीजिए। बिल्कुल तखलिया कर दीजिए। सारी पब्लिक बाहर चली गई। फिर एक चादर के नीचे मैंने एक आदमी को लिटाया और चादर उस पर ढांक दी। चादर मैंने ढांका और फिर हजरत से कहा, हुजूर सबको बुला लीजिए। सब आ गए अंदर। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, बताओ बताओ भाई, ये चादर के नीचे कौन है? अल्लाह का मानने वाला है कि अल्लाह का मुनकिर है? वो तो ढका हुआ है, वो तो ढका हुआ। आपने उसे देखा, कहा हाशिमी मियां, हाँ, चादर के नीचे ढका हुआ का मजहब क्या है? मैं कैसे बताऊं? पीरियड तो ऐसा आ गया है, टाइम तो ऐसा है कि चेहरा देख करके मजहब बताना मुश्किल है। इंग्लैंड में बेल्जियम में, हॉलैंड में और इंडिया में ये प्रॉब्लम है कि हम चेहरा देख करके भी नहीं बता पाते कि सलाम कहूं कि आदाब कहूं कि नमस्ते कि गुड मॉर्निंग। जब चेहरा देख करके मजहब पता ना लगे तो चादर के नीचे कैसे बताया जा सकता है? जरा पूछिए, आप ही पूछ लीजिए। मैंने कहा, मन रबों का, तेरा रब कौन है? तो चादर के नीचे से वो बंदा बोला, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। तो मालूम हो गया ये मुलहिद नहीं है, ये नैचिरी नहीं है, ये कम्युनिस्ट नहीं है, ये दहरिया नहीं है, ये कायले खुदा है, ये खुदा का मानने वाला है। मगर फिर एक शुभा पैदा हो गया कि खुदा को मानने वाले तो यहूदी भी हैं, हिंदू भी हैं, ईसाई भी हैं, जैनिस्ट भी हैं, बुद्धिस्ट भी हैं, सिख भी हैं। ये किस मजहब की बुनियाद पर मानता है? ये तो फाइंड आउट हो। तो पूछा गया, माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? उसने जवाब दिया, दीन इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। पता चल गया, हिंदू नहीं है, ईसाई नहीं है, ये सिख नहीं है, ये यहूदी नहीं है, ये जैनिस्ट नहीं है, ये सिख नहीं है, मुसलमान है। मगर फिर एक शुभा पैदा हो गया कि मुसलमानों में भी तो बहुत से फिरके हैं, पता नहीं किस फिरके से इसका ताल्लुक है। तो पूछा जा, मा कुंता तकूल, अब तू ये बता कि मेरे महबूब को क्या कहा करता था? मा तकूल है, मा कुंता तकूल, क्या कहा करते थे? व्हाट वाज योर हैबिट? अपने जैसा कहते थे या रसूल अल्लाह कहते थे या नबी अल्लाह कहते थे या हबीब अल्लाह कहते, क्या कहा करते थे? जैसे बोलेगा सख्त जाहिर हो जाएगा। अब समझ में आ गई तरतीब ऐसी क्यों है, सवाल की तरतीब ऐसी क्यों है। और इसमें जो तीसरा सवाल है, इस तीसरे सवाल में एक लफ्ज है रजुल, उस पर तवज्जो चाहूंगा। ये बात तो यूं भी कही जा सकती थी, मां कुंता तकूलो फी हज़ा नबी। हजरत पीर साहब, ये आपको नजर करता हूं, मेरे पास जो है सवाबी का है। पीर साहब, मां कुंता तकूलो फी हज़ा नबी भी कहा जा सकता था कि इस नबी के बारे में क्या कहते हो। क्वेश्चन ये नहीं है कि हज़ा नबी, क्वेश्चन ये है कि हज़ा रजुल। सवाल फरिश्ता कर रहा है कि मर्द के बारे में क्या कहते हो, इस मर्द के बारे में। ये नहीं कहा कि इस नबी के। बात यह है कि अगर फरिश्ता कहता कि इस नबी के बारे में क्या कहते हो तो सवाल ही में तो जवाब था। जब कहते नबी के बारे में बताओ तो कहते नबी है, सवाल ही में तो जवाब है। जैसे मैं पूछूं हजरत अली इब्ने अबी तालिब के वालिद का नाम बताओ तो सवाल ही में तो जवाब है। इमाम हुसैन इब्ने अली के वालिद का नाम बताओ, सवाल ही में तो जवाब है। तो रब अपने फरिश्ते से वो सवाल नहीं करवाएगा
जो सवाल ही में जवाब हो, बल्कि वो इसलिए रजुल कह रहा है ताकि तुम्हारे जहन में मर्द आए, तुम्हारे जहन में बशर आवे, और खुदा ये जानना चाहता है कि तुम बशरियत में फंस कर रह गए या नबूवत भी नजर आ रही है, रिसालत भी नजर आ रही है। अब आइए, जब पीर साहब आ गए हैं और मेरा शौक उमड़ पड़ा है तो मैं ये भी बताना चाहूंगा कि रजुल और मर्द और रजुल और नबी में फर्क क्या है। नबी रजुल में डिफरेंस क्या है, क्यों नबी नहीं कहा, क्यों रजुल कहा? याद रखो, रजुल होने के लिए जिस्म जरूरी है, मर्द होने के लिए जिस्म जरूरी है, मैन होने के लिए जिस्म जरूरी है। इंग्लैंड से एक माइन ले आओ, ए माइन विदाउट बॉडी, जो मांगोगे दे दूंगा, जिसने सेंटर कहोगे तुम्हारे नाम लिखवा दूंगा। एक आदमी लाओ बगैर जिस्म का, हाथ पैर कुछ भी ना हो, तो वो तो मर्द है ही नहीं। तो सिर्फ जिस्म को मर्द नहीं कहते, सिर्फ रूह को मर्द नहीं कहते, जब रूह और जिस्म जमा हो जाए तब उसे मर्द कहते हैं। रूह और जिस्म जब जमा हो तब उसे मर्द कहते हैं। और नबी होने के लिए, होने नबी होने हुक्मे नबूवत के लिए जिस्म जरूरी नहीं, जिस्म बशरियत जरूरी नहीं। हुजूर फरमाते हैं, कुन तो नबियों व आदम बैनल माय व तीन, मैं तो उस वक्त नबी था जब आदम मिट्टी और पानी के दरमियान थे। जब मेरा रसूल आदम से पहले नबी है तो आदमियत से पहले नबी है, बशरियत से पहले नबी है, इंसानियत से पहले नबी है। और जब बशरियत से पहले हैं तो उस वक्त बशर कैसे होंगे, जब आदमियत से पहले हैं तो उस वक्त आदमी कैसे होंगे, जब इंसानियत से पहले हैं तो उस वक्त इंसान कैसे होंगे। मालूम हुआ, हुक्म नबूवत के लिए बशरियत जरूरी नहीं, ऐलान नबूवत के लिए बशरियत जरूरी है, ऐलान नबूवत के लिए बशरियत जरूरी है। तो अब अगर फरिश्ते ने कहा होता मा कुंता तकुलो फी हाजा नबी, मा कुंता तकुलो फी हाजा नबी, तो हर मौलवी कह सकता था कि नबी के लिए जिस्म जरूरी नहीं है, इसलिए कब्र में नबी की रूह आई है, नबी का वजूद आया है, हुक्म नबूवत आया है, जिसमें मुस्तफा नहीं आया है, जिसमें रसूल नहीं आया है, वजूद रसूल नहीं आया है, इसीलिए खुदा ने नबी लफ्ज को कटवाकर रजुल लगा दिया ताकि हम बंदा समझ जाए मुस्तफा जिस्म के साथ आए हैं, रूह के साथ आए हैं, जाते बाके मुस्तफा आई है। मखदूमुल मिल्लत हुजूर मुहद्दिसे आज़म कछोचवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, उनके कदम के सदके गरीबों की कब्र में तख्ते को आके तख्ते सुलेमा बना दिया। आके नबी आते हैं, नबी कब्र में आते हैं कि नहीं, देखे जाते हैं, क्वेश्चन किया जाता है, जवाब दिया जाता है, मुस्तफा को देखा जाता है। जिस पैगंबर को मदीने से जंग की वादियों में आने से कोई रोक ना सका, जो कराची की कब्र में आने से ना रोक सके, जो झेलम की कब्र में आने से ना रोक सके, जिस पैगंबर को मीरपुर की कब्र में आने से नहीं रोका जा सका, जिस पैगंबर को दिल्ली लखनऊ मुरादाबाद की कब्रों में आने से न रोका जा सका, जिस पैगंबर को इंग्लैंड की कब्र में आने से नहीं रोका जा सका, अरे जिस नबी को दुनिया की किसी कब्र में आने से कोई नहीं रोक सकता, उस नबी को उसके मिलाद में आने से कौन रोकेगा, मजलिस में आने से। बात सुनो, नबी को मिलाद में आने से कौन रोकेगा? जिस नबी को आने से बर्तानिया का फॉरेन डिपार्टमेंट ना रोक सके, हिंदुस्तान के मगरूर और इंतहा पसंद हिंदू ग्रोह ना रोक सका, जिस पैगंबर को आने से सऊदी का रियाल ना रोक सका, ईरान का पैसा ना रोक सका और हिंदुस्तान का भैंसा ना रोक सका, उसको अपने मिलाद में आने से कहे। जो नबी गैरों की कब्र में चला जाए उसे अपनी महफिल में आने से रोकोगे? और ये जो कब्र के अंधेरे में जाने से ना रुके, वो इतने उजाले में आने से कैसे रुकेगा? जो गैरों में चला जाता है अपनों में क्यों नहीं जाएगा?
रोको। कैसे रोकोगे? बोले नबी आते नहीं। फिर हमको दिखते कैसे हैं? बोले तुमने कराची की कब्र में अपने बाप को लिटाया, राइट, और सरकार गुंबद खजरा में आराम फरमाया, राइट, ये दोनों जमीन में गए, हाँ गए, तो जमीन सिमट जाती है, चिपक जाती है, सिमट जाती है, खिड़की खुल जाती है, हम देख लेते हैं, आते नहीं। एक राय है, एक ख्याल है, चलो और पीछे चलो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकायदे हयात, बज़ाहिर जलवा अफरोज हैं, अभी हुजूर का विसाल नहीं हुआ है और एक सहाबी का इंतकाल हो गया, नबी के सामने हुआ है, नबी के हुक्म से नहलाया गया, वो सहाबी कफनाया गया, जन्नतुल बकी में दफनाया गया, रसूल अपने हाथ से मिट्टी दे रहे हैं, फिर रसूल अपने बचे हुए सहाबा को लेकर मस्जिद नबी की तरफ जा रहे हैं। जैसे ही सरकार मस्जिद नबी की तरफ चले, अहले बैत वाली गली से निकले, फरिश्ता कब्र में आया, सहाबी को उठाया और कहा मन रबो का, तुम्हारा रब कौन है? रसूल अपने सहाबा को लिए हुए जा रहे हैं। सहाबी ने जवाब दिया रब्बी अल्लाह। रसूल अपने सहाबा को लिए हुए बाबे जिब्रील या बाबू निसा के करीब पहुंच रहे हैं। उसने पूछा मां दीनों का, तुम्हारा दीन क्या है? रसूल अपने सहाबा को लिए और आगे निकल गए। दीन इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। रसूल अपने सहाबा को लिए मस्जिद नबी में तालिबन पहुंच गए। फिर उसने पूछा मां कुंता तकूलो भी हाजर रसूल, तो कब्र में सहाबी नबी को देख रहा है और सिद्दीक अपने बगल में देख रहे हैं, फारूक अपने बगल में देख रहे हैं, जो नूरैन अपने पास देख रहे हैं, अली मुर्तजा अपने पास, अब कौन सी खिड़की खोलोगे? जब मुर्दा कब्र में मुस्तफा जमीन पर, खिड़की खोलते हो? पूरा दारुल उलूम क्यों नहीं खोल देते? उसे तो बंद किए बैठे हो, खिड़की खोलना। रसूल जमीन पर, सहाबी जमीन में, कैसे खिड़की खुलेगी? तो कैसे क्यों नहीं कि मेरे खुदा ने अपने महबूब को वो कुव्वत कुदसिया अता की है कि मुस्तफा जब चाहो जहां चाहो जा सकते हो। ये तो दौर है स्पीड नापने का। या रसूल्ला, आपको अपनी कब्र से यहां आने में कितना टाइम लगता है? ये मीटर पीरियड है ना, मेट्रोग्राफी वाले वो कहते कितना टाइम लगता है। तो सवाल सुनो, मा कुंता तकूलो फी हाजर रजुल, कहना सिर्फ इतना नहीं है, मा कुंता तकूलो फी हाजर रजुल, 5 सेकंड, मा कुंता तकूलो फी हाजर रजुल, 4 सेकंड, मा कुंता तकूलो फी हाजर रजुल, 3 सेकंड, मा कुंता तकूलो फी हाजर रजुल, 2 सेकंड। तो ये फर्क किसका है? सवाल करने वाले के सवाल का। हे रसूल, आप 4 सेकंड में आते हैं, 3 सेकंड में आते हैं, 5 सेकंड में, कहता है मैं, अरे मैं तो आता हूं, सेकंड को भी पता नहीं, और ये जो टाइम लगता है ये मेरे आने में नहीं, नकीरैन के पूछने में टाइम लगता है, मेरे आने में नहीं। अब एक बात बताओ, जब हुजूर कब्र में आते हैं तब ये कहा गया कि साहब मिलाद तो एक है नहीं कि चले आवे? इस वक्त सुल्तान बाहू ट्रस्ट ब्रेडफोर्ड में क्रॉस लाइन मस्जिद, ये क्रॉस लाइन मस्जिद है ना, ये मिलाद हो रहा है, अभी कहीं और हो रहा है, अभी पंजाब में भी हो रहा होगा, इंडिया पाकिस्तान में हो रहा है, बांग्लादेश में हो रहा है, कहां कहां एक नबी जाएंगे, हजारों लाखों मजलिस और फिर एक आदमी हजारों जगह, कैसे जाएगा? अल्लाह जाने किसी ने इस जमात को भेजा है कि भेजे में बात ही नहीं भेजी जा रही है, खुदा जाने किसका किसके हाथ का ज़बीहा खाए हुए हैं, किसने ज़बह किया और उन्होंने खा लिया कि मैदा कबूल ही नहीं कर रहा है। देखो इंग्लैंड में रोजाना कितने मर जाते होंगे, इंग्लैंड में सैकड़ों रोज मर जाते हैं, हजारों, और यूरोप में लाखों, और फिर एशिया मिला लो तो लाखों अकेला बड़े सगीर हिंदो पाक ही काफी है।
सबका रिकॉर्ड तोड़ने के लिए कराची और बंबई जोड़ दो, अच्छा खासा हो जाएगा। होती होती रही और हर वक्त होती है, 1 बजे 2 बजे 3 बजे 4 बजे 5 बजे 6 बजे, 1 बजे 20,000 मौत हो गई, 2 बजे 40,000 मौत है पूरी दुनिया में, पूरा अरब, पूरा अफ्रीका, पूरा एशिया, पूरा यूरोप, पूरा अमेरिका। 1 बजे 1,000 मर गए, 2 बजे 1,000, 3 बजे 1,000, हर बजे 1,000। कहां तक गिनू, 24 आ जाएगा उसमें, 24 घंटे में 24 आएगा कि नहीं आएगा, और बचना हो तो हर बजे 1 बजे 2 बजे 3 बजे 4 बजे 5 बजे 6 बजे 7 बजे 8 बजे, हर वक्त 1:30 बजे 3:30 बजे 4:30 बजे 5 बजे, हर वक्त, हर लम्हा, हर मिनट। फर्ज करो 2 बजे लाखों लोग मर गए पूरी दुनिया में, लाखों 2 बजे, और 3 बजे नहलाए गए, उसी में से 3-4 बजे कफनाए गए, और 5 बजे सब दफनाए गए, तो 4-5 दफना दिए गए पेकिंग में, 4-5 दफनाए गए सीरिया में, 2-3 दफनाए गए लीबिया में, जॉर्डन में, इजिप्ट में, सऊदीया में, कुवैत में, मस्कत में, बहरीन में, ओमान में, इंडिया में, ईरान में, अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, सब जगह दफनाए गए। एक ही वक्त में हजारों मरे थे, लाखों एक वक्त में मरे, हजारों एक वक्त में नहलाए गए, और सैकड़ों एक वक्त में दफनाए गए, और दर्जनों एक ही वक्त में कब्र में गए। एक ही वक्त में फरिश्ता आया, उसे पूछा मंडपो का, तो चीन वाला समझता है मुझसे पूछा जा रहा है, रूस वाला समझता है मुझसे पूछा जा रहा है, फ्रांस वाला समझता है मुझसे पूछा जा रहा है, अमेरिका वाला समझता है मुझसे पूछा जा रहा है, अरब वाला समझता है मुझसे पूछा जा रहा है, पाकिस्तान वाला समझता है मुझसे पूछा जा रहा है, इंडिया वाला समझता है मुझसे पूछा जा रहा है, मादीनों का सब समझते हैं मुझसे पूछा जा रहा है, और माँ कुंता तकुलो पिहादर रजुल, तो चीन वाला अपनी कब्र में देख रहा है, रूस वाला अपनी कब्र में देख रहा है, फ्रांस वाला अपनी कब्र में देख रहा है, अरब वाला अपनी कब्र में देख रहा है, हिंदुस्तान वाला अपनी कब्र में देख रहा है, पाकिस्तान वाला अपनी कब्र में देख रहा है, आजाद कश्मीर वाला अपनी कब्र में देख रहा है, जंग वाला अपनी कब्र में देख रहा है, चोपा टेक सिंह वाला अपनी कब्र में देख रहा है, फैसलाबाद वाला अपनी कब्र में देख रहा है, इंडिया वाला अपनी कब्र में देख रहा है, बांग्लादेश वाला अपनी कब्र में देख रहा है। तो जिस पैगंबर को बेशुमार कब्रों में जाने से कोई रोक नहीं सका है, उस नबी को बेशुमार मीनादों में भी जाने से नहीं रोका जा सकता। एक बात अच्छी तरह से सुन लो, हमारा दावा यह नहीं है कि हर मिलाद में नबी आते हैं, हमारा दावा यह नहीं है कि हर मिलाद में नबी आते हैं, ये उनकी मर्जी है। हर मिलाद में हम महफिल सजाते हैं, नबी आते हैं नहीं आते हैं, आका हैं, मौला हैं, मालिक हैं, दाता हैं, मर्जा हैं, आवें ना आवें उनकी मर्जी, मगर आओ जरूर, बस इतनी हमारी अर्जी, ये है हमारी अर्जी, आवें ना आवें उनकी मर्जी। हम ये नहीं कहते कि आते हैं, हमारा चैलेंज है कि आ सकते हैं, आ सकते हैं, आ सकते हैं। जब तुम मिलाद में सुन्नी को न रोक सके तो नबी को क्या रोक पाओगे। आ सकते हैं, आ सकते हैं, आ सकते हैं। और ये भी एक बात क्लियर कर दूं, ये जो हम खड़े होकर सलात व सलाम पढ़ेंगे ना, या जो पढ़ते हैं, तो ऐसा मत समझना हम नबी को देख के खड़े हुए हैं, हम नबी को देख करके सलाम पढ़े हैं, ऐसा बिल्कुल ये इनका बोगस प्रोपेगंडा है। आते नहीं तो खड़े क्यों हो गए, आते नहीं तो खड़े क्यों हो गए, तेरा बाप भी तो नहीं आया था, तू खड़ा हो गया था। आते नहीं तो खड़े हो गए, कोई बात नहीं है, वल्गर टॉक से कोई फायदा नहीं है, हम जो बात तो है रियलिटी आपको बताना चाहते हैं। हमने नबी को देखकर हम नहीं खड़े हुए, नबी को देखकर तू भी नहीं खड़ा हुआ है, कोई सुन्नी नहीं खड़ा हुआ, जहां तक मेरा ख्याल है। हुआ क्या है, आज फैक्ट बता देता हूँ, एक भेद है खोल देता हूँ, एक राज है तो चलो आज ओपन ही कर देता हूँ, सारी जिम्मेदारी पीर फैयाजुल हसन साहब की फैयाजी को नजर कर देता हूँ, ये संभालेंगे, मैं बोल के निकल जाता हूँ। और वो राज ये है, वो भेद ये है कि मीलाद हो रहा था, कोई किसी को नहीं देख रहा था, मीलाद खां मीलाद पढ़ रहा था, शायर इस्लाम शेर पढ़ रहा था, पैगंबर की नातें हो रही थी, जैसे मौला ताला सहरवर्दी साहब की आवाज को, उम्र को तकवीयत अता फरमाए, तरक्की दे, पढ़ते हैं तबीयत झूम जाती है, ऐसे ही मीलाद हो रहा था, सब बैठे थे, बैठे थे, नबी आ गए, नबी आ गए, हम सब बैठे रहे, सारे सुन्नी बैठे रहे, नबी आ गए, सारे सुन्नी बैठे रहे, मगर उसी महफिल में वली था, वली था, वली ने नबी देखा, वली ने नबी देखा, वली खड़ा हो गया,
और सुन्नियों ने वली देखा कि वली खड़ा है, सुन्नी खड़े हो गए। हम नबी को देखकर नहीं खड़े हुए, हम वली को देखकर खड़े हुए हैं। हमने अलीपुर का वली देखा है, हमने मेहर अली के रूप में वली देखा है, हमने मुजद्दिद अल-फैसाली के रूप में वली देखा है, हमने सुल्तान बाहू के रूप में वली देखा है, हमने दाता गंजवा के रूप में वली देखा है, हमने गरीब नवाब की सूरत में देखा है, बाबा फरीद की सूरत में देखा है, निजाम इलाही के निजामुद्दीन महबूब इलाही की सूरत में देखा है, मखदूम सेमलानी की सूरत में देखा है, गौसे आजम की सूरत में देखा है, सैयद अब्दुल वहाब की सूरत में देखा है, सैयद अब्दुल रज्जाक की सूरत में देखा है, सैयद बदरुद्दीन हसन की सूरत में देखा है, अब्दुल कपूर जीलानी की सूरत में देखा है। और जिसकी महफिल में, जिसके इज्तिमा में, जिसके इज्तिमा में नबी जाते नहीं, वली होता नहीं, वो काहे को खड़े हो? मगर फिर एक अटक रह जाती है, आप मुझे थोड़ा सी मोहलत और दे दीजिए कि मिलाद में मुस्तफा अगर आते हैं, अगर आते हैं, जब चाहते आते हैं, दिखाई क्यों नहीं पड़ते, दिखाई क्यों नहीं पड़ते? कब्र में आते हैं तो दिखाई पड़ते हैं, कब्र में आते हैं तो दिखाई पड़ते हैं, मिलाद में आते हैं तो सबको नहीं दिखाई पड़ते, किसी किसी को दिखाई पड़ते हैं, किसी किसी को दिखाई पड़ते हैं, और कब्र में सभी को दिखाई पड़ते हैं, कब्र में सभी को दिखाई पड़ते हैं, और मिलाद में किसी किसी को दिखाई पड़ते हैं, सभी को नहीं दिखाई पड़ते। ऐसा क्यों है? तो सुनो, मिलाद में ना दिखाई पड़ना इम्तिहान है, मिलाद में ना दिखाई पड़ना इम्तिहान है, कब्र में दिखाई पड़ना भी इम्तिहान है। वो दर्शन देने नहीं आते, इम्तिहान लेने आते हैं, वो जियारत कराने नहीं, इम्तिहान लेने आते। ईमान वाला है कि बेईमान है, मोहब्बत वाला है कि अदावत वाला है? अरे ये सिद्दीक का है कि मुनाफिक का है? ये सिद्दीक से मरबूत है या जिंदीक से जुड़ा हुआ है? ये फारूक आजम से जुड़ा हुआ है या काफिर आजम से जुड़ा हुआ है? ये अली और वली से जुड़ा हुआ है या बरतानिया की गली से जुड़ा हुआ है? ये इम्तिहान है, एग्जामिनेशन है। तो मिलाद में दिखाई पड़ते हैं, रसूल मिलाद में दिखाई नहीं पड़ते हैं, मिलाद में दिखाई नहीं पड़ते, ये भी इम्तिहान है, और कब्र में दिखाई पड़ते हैं, ये भी इम्तिहान है। मैं तवज्जो चाहूंगा, इसी जुमले पर बात खत्म कर देता हूं। ये जिस सब्सटेंस ऑफ माई होल स्पीच इत्र है जो फूलों से समेट कर पेश कर रहा हूं, इश्क की एक क्षमा है जो रोशन कर रहा हूं, मेरे सीने में एक आग है जो तेरे सीने में जला रहा हूं, और वो ये है, और वो ये है कि मेरे नबी का ये हमारे इम्तिहान ले रहे हैं मुस्तफा, मैं मिलाद में नहीं दिखाई पड़ूंगा, नहीं दिखाई पड़ूंगा, तेरा इम्तिहान है, और कब्र में दिखाई पड़ूंगा, कब्र में दिखाई पड़ूंगा, वो भी इम्तिहान है, वो भी इम्तिहान है। कब्र का इम्तिहान ये है, फिसलने ना पाए, जहन से निकलने ना पाए, इसको एब्जॉर्व कर लो, इसे रिजर्व कर लो, प्लीज पुट इन द सॉफ्ट कॉर्नर ऑफ योर माइंड, इसको रख लो। और वो ये कि कब्र का इम्तिहान ये है कि मैं दिखाई पड़ूंगा, कब्र का इम्तिहान एग्जामिनेशन ये है, मैं दिखाई पड़ूंगा, देखूं उम्मती पहचानता है कि नहीं, पहचानता है कि नहीं। कब्र का इम्तिहान ये है कि मैं देखूं, ले देख कब्र में मैं तुझे दिखाई पड़ूंगा, देखूं उम्मती पहचानता है कि नहीं, और मिलाद में दिखाई नहीं पड़ूंगा, देखूं उम्मती मानता है कि नहीं, मानता है कि नहीं। तो जो यहां मानता है वहां पहचानता है, जो यहां मानता नहीं वहां पहचानता नहीं, और जो पहचानता नहीं उसके सजदे रद्द कर दिए जाएंगे, न उसकी आकबत है, न उसकी आखिरत है, न जहन्नम से बचने की कोई उम्मीद है। इसीलिए बंदा रब के आगे झुक के कह रहा है, रब्बना आतना फिर दुनिया हंसा न था वो फिर आखिरत हंसा न था वकना अज़ाबन्नार वाकरो दावाना अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।